ला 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 ला। वाओ, ये देखो बच्चों, जेसीबी जेसीबी बाबा, आज कहाँ जाने वाले हो? वाओ, देखो पीछे देखो, महिंद्रा ट्रैक्टर, जेसीबी और महिंद्रा ट्रैक्टर, ये आज जाने वाले हैं पहाड़ की खुदाई करने के लिए। वाओ, देखो देखो। अभी तो पुल बनने का तैयारी ओह नहीं हुआ। गॉड, क्या रास्ते में पुल नहीं है? हाँ, कोई बात नहीं, अभी पुल देखते हैं हम। अभी चलो पुल- चलो, अभी हम पुल चलते नहीं हैं। बना। अभी हम पुल को भी बना देंगे। ओके, ओके, चलो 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 ड्राइवर, लेट्स गो। ब्रूम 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 ब्रूम। ओ रुको रुको रुको, देखो बच्चों, ये तो लोडिंग ट्रक तो यहाँ पर पलटा हुआ है। चलो चलो, लगता है यहाँ पर पलट गया है। चलो बच्चों, इसको खड़ा करके ट्रैक्टर में लोड कर लेंगे। ठीक है। चलो चलो चलो, आ जाओ। चलो बच्चों, यस, ट्रैक्टर में क्यों लोड ओके, कर रहे हैं? चलो लेट्स गो। ब्रूम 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 ब्रूम। अरे टी टी लू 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 टू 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 टू। ओ रुको रुको रुको, देखो बच्चों, यहाँ पर तो लगता है यहाँ पर पुल का काम चल रहा है। ये देखो बच्चों, आगे से ट्रक भी इधर नहीं आ सकता है और इधर से कोई जा भी नहीं सकता है। देखो देखो, अभी पुल और यहाँ पर कार इधर गई तो अंदर गिर गई। देखो देखो। अभी पुल कंस्ट्रक्शन का काम नहीं चल रहा। ओ गॉड, तो बच्चों अपन यहाँ पर एक नया सा पुल बनाएंगे। ओके, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, जल्दी जल्दी, बहुत मजा आने वाला है। ओके। ओ ये देखो, एमसी ट्रक यहाँ पर रेत भी लेके खड़ा है। तो बच्चों चलो अपन जल्दी से इसका काम स्टार्ट करते हैं। चलो चलो, पीछे लो ट्रैक्टर, टुई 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 टुई, क्योंकि आगे इधर जाते हैं। आगे पुल टूटा हुआ है और अच्छा भी नहीं है, बना भी नहीं। चलो बच्चों, पीछे लो, टुई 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 टुई। चलो ढूंढने चलते हैं इसके ब्लॉक कहाँ गए और सारे खिलौने कहाँ गए, ट्रैक्टर वगैरह। चलो देखते हैं। चलो चलो चलो, अभी लुल्लू पुल्लू से पूछते हैं कहाँ गए। चिंटू, क्या कर रहे हो यहाँ पर? ब्लॉक कहाँ गए? पहाड़ी के नीचे। ओह गॉड, पहाड़ी के नीचे, चलो ढूंढते हैं। चुक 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 चुक। वाह, कान्हा ने ढूंढ लिया। ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो एमसी ट्रक यहाँ पे खड़ा है और ब्लॉक भी यहाँ पर खड़े हैं और ट्रैक्टर भी, और ये देखो पोल भी है यहाँ पर है। तो बच्चों अपन एमसी ट्रक में ब्लॉक को लोड कर लेंगे और पोल को भी। ओके, चलो चलो, इसको लोड करो। वाह, भारी है। बहुत भारी है। वाह, चलो चलो, और इसको अपन ट्रैक्टर में लोड करेंगे। ओके, चलो पोल को ट्रैक्टर में लोड करो। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। यस, चलो चलो, टुई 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 टुई। को चलाने ब्रुम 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 ब्रुम। अरे बाप। ब्रुम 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 ब्रुम। ओ नो, ये देखो देखो बच्चों, ये तो पहाड़ नहीं चढ़ पा रहा है। अरे रुको रुको रुको, चलो अपन जेसीबी लाके इसको पीछे से धक्का लगाते हैं। चलो चलो जेसीबी बाबा, पीछे लो पीछे लो। टुई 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 टुई। ब्रुम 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 ब्रुम। पीछे से धक्का लगा। ओके। ओ गॉड, ओ नो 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 नो। ब्रुम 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 ब्रुम। ओ गॉड, फिर से नहीं हो पा रहा है। चलो एक बार और ट्राई करते हैं, लेट्स गो। अरे बच्चों, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, तभी ये चढ़ पाएगा। ओके गया ना। ओके, चलो चलो। हम करते हैं। ब्रुम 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 ब्रुम। ओ गॉड, ये फिर से हो गया है। चलो पीछे लो पीछे लो। टू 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 टू। रुको रुको रुको, ये देखो बच्चों, ये क्या हुआ? ओ गॉड, चलो पीछे लो पीछे लो। रुको रुको। चलो चलो, लेट्स गो लेट्स गो। अरे बाबा, अब पीछे। ओ गॉड, पीछे लो पीछे लो पीछे लो। ये पीछे करो। ओके, रास्ता क्लियर करो। ओके, यहाँ पे रास्ता उबड़ खाबड़ है और हमारा डंपर ट्रक इसमें फंस गया था, इसीलिए नहीं चढ़ पा रहा। चलो। वाओ, ये देखो, जेसीबी ने कर दिखाया। ओके, ये देखो बच्चों, रुको रुको रुको, अभी हम सही रास्ते से धीरे धीरे ले जाएंगे। ओके, चलो चलो, अब तो पहाड़ भी चढ़ गए हैं।
run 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 टी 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 ली टी ली टी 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 टी। चलो चलो रुको रुको, लगता है यहाँ पर अब हम कैसे उतारेंगे, इसको क्रेन लाना पड़ेगा। चलो क्रेन लेके आओ जल्दी जल्दी। टूई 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 पीछे लो, टूई लोई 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 ब्रुम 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 ब्रुम। रुको रुको, ओके चलो बच्चों इधर से आ जाओ और यहाँ से क्रेन से उतारो नीचे। ओके ये क्रेन आ गई है। ओ गॉड, इधर लाओ, इधर आओ, क्रेन को इधर लाओ जल्दी जल्दी। देखो देखो, वाह क्रेन आ रहा है, देखो देखो ये आ गया क्रेन। चलो अब हम इसको नीचे उतारेंगे। चलो नीचे उतारो। चुक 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 चुक। वाह ये देखो उतार लिया। चलो आगे बढ़ो। भ्रुम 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 भ्रुम। रुको, ओके थैंक यू क्रेन वाले ड्राइवर। ओके वर्किंग फॉर। ये देखो हमने ये उतार लिया है, अब हम पोल लेके आएंगे। ओके ये देखो बच्चों, ट्रैक्टर तो पोल लेके खड़ा है, इसको भी ले चलते हैं। चलो चलो लेट्स गो। भ्रुम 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 भ्रुम। पीछे लो, टोई लोई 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 लोई। रुको रुको, इसको भी उतारो जल्दी जल्दी। उतर जाओ उतर जाओ। टुक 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 टुक। अभी हम बड़ा बड़ा सा ब्रिज बनाएंगे। ओके बच्चों, इसके लाइक करो सब्सक्राइब करो, बहुत मज़ा आने वाला है। हम नया सा पुल बनाएंगे और इसके ऊपर से गाड़ियाँ जाने वाली है। ओके उतर गए। वाह ये देखो बच्चों, टू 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 टू। ये देखो बच्चों हमारे सारे टॉयस आ गए हैं। चलो चलो सही, ये देखो गिट्टी भी आ गया है, रेत भी आ गया है और ये देखो ब्लॉक भी आ गए हैं। चलो स्टार्ट करते हैं पुल बनाना। चलो चलो, वाह चलो सबसे पहले अपन इस वाले पोल को फिट करते हैं। आ जाओ, ये देखो ये यस। अब हम इसको इस तरह से नीचे रखेंगे। आ जाओ आ जाओ, रुको रुको, यस अब हम इसमें फिट करेंगे। ओके हो गया हो गया। वाह, और अभी हम इस वाले बड़े से ब्लॉक को फिट करेंगे। ओके वाह यस। रुको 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 रुको, यस यस ये देखो हो गया। वाह वेरी गुड। ये देखो बच्चों हमारा पुल बनके तैयार हो गया है। वाह, अभी हम इस वाली गिट्टी को यहाँ पे साइड साइड में लगा देते हैं। यहाँ पे कोई भी गाड़ी अंदर नहीं घुसेगी। ओके यस। को खाली अभी ये देखो यहाँ पे बहुत मज़ा आने वाला है। को खाली करो क्या? ओके ये देखो, वाह अब यहाँ से गाड़ियाँ निकल सकती है। और बालू रेत को ऊपर डालो, यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर। पीछे लो, गाड़ी इधर लाओ। वाह ये देखो बच्चों वेरी गुड। अब इसको बराबर करो। वाह वेरी नाइस। ये देखो बच्चों हो गया क्लियर। देखो देखो, अब यहाँ से हम डंपर ट्रक को निकालेंगे सबसे पहले। चलो चलो चलो। ये नवा रोड है, इधर से अभी नहीं जा सकते। अभी नहीं जा सकते हैं। अभी ये नवा रोड है। ओ गॉड, अभी तो नया नया बना है, इसीलिए इसके ऊपर सबसे पहले कौन आने वाला है? नवा नवा खिलौने। चिंटू आएगा या फिर ट्रैक्टर? ये एमसीजी। चलो चलो एमसीजी डंपर ट्रक को लाओ। नवा नवा है ना। ब्रुम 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 ब्रुम। अरे ये वाली। ओ गॉड, पीछे लो पीछे लो। ये जूना। ओ गॉड ये ओ गॉड, से कल आएगा। ये तो कल आएगा। चलो चलो इधर चलो, ये एमसीडी आ गया है, इसने पूरा काम करा है। देखो देखो, चलो चलो चलो, ये देखो वाह निकल गया। वाह, अभी हम नेक्स्ट ये वाला एमसीडी डंपर ट्रक लेके आएंगे। चलो चलो, भ्रुम, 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 भ्रुम। ये हम पहाड़ की खुदाई करेंगे। चलो भ्रुम, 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 अरे भ्रुम, इधर भ्रुम, तो कैट कर खड़ा। भ्रुम, भ्रुम। कोई बात नहीं, चलो चलो। और ट्रैक्टर, चलो चलो ट्रैक्टर को लेके आते हैं। भ्रुम, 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 भ्रुम।
टू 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 टू। चलो चलो लेके आओ जल्दी जल्दी। ओ नो, ये तो गिरने वाला है। निकल गया। ओके चलो अब जेसीबी की बारी है। चलो जेसीबी लेके आओ। वो रहा सबसे नीचे खड़ा है, जल्दी जल्दी लेके आओ इसको भी। चलो चलो आ जाओ आ जाओ। चलो आ जाओ। वाह ये देखो स्टैंड मार के आ रहा है जेसीबी। देखो देखो ये तो गाने चला के रहा है। वाह वाह यहाँ पर तो पेड़ भी है। चलो चलो अभी हम लोड करेंगे। चलो पहाड़ की खुदाई करेंगे और हम मिट्टी को पुल के नीचे नीचे डाल देंगे। ओके चलो चलो लोड करो जल्दी जल्दी। हो गया। चलो बच्चों इस वाले डंपर ट्रक को अपन इससे लोड करेंगे। चलो चलो। ओह गॉड। चलो चलो अभी लाइन में लगो सबको लाइन लगाओ। ब्रम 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 ब्रम। चलो ट्रैक्टर बाबा लेट्स गो। चलो चलो ब्रम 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 ब्रम। ना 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 ऐसे ही लोडिंग करो, जल्दी से लोडिंग करो। चलो चलो लोडिंग करो जल्दी जल्दी। चलो बच्चों अपन एंड से कर लेते हैं। चलो चलो इसको अपन इससे लोड करते हैं। जेसीबी का डीजल खत्म हो गया है। ये देखो ओके हो गया। चलो लेट्स गो। चलो चलो ये तो पुल के ऊपर से होके जाने वाला है। चलो लेट्स गो। वाओ ये देखो बच्चों निकल गया। चलो यहाँ पे खाली करो। ओ गॉड यहाँ पर क्या है काव्यांश? रुको रुको रुको। ओह गॉड ये देखो बच्चों जंगली जानवर ये यहाँ पर क्या कर रहे हैं? और ये बकरी को मार दिया है और झेब्रे को बीच में खड़ा करके क्या पूछ रहे हैं? लगता है इसको खाने कर रहे हैं। ओह गॉड। चलो चलो इसकी पिटाई करते हैं। चलो चलो क्या लेके आते हैं इसको? पिटाई करो चिंटू। चलो चलो आ जाओ। चलो चलो लेट्स गो। डुक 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 डुक। चलो चलो इसको चढ़ा दो ऊपर। गुड़ुक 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 गुड़ुक। ये लो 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 ये लो। ये हमारी बकरी को खा गए। चलो चलो इसको भगाओ भगाओ भगाओ। ओके ये देखो सारे जंगली जानवर तो बहुत पिटाई हुई और ये देखो ये सो गए हुए। चलो ओके सबको पिटाई कर दिया है। सारे डंपर ट्रक में सबको बिठा दो जल्दी जल्दी। बिठाओ बिठाओ। जेब्रा को भी बिठा दो। ओके ये तो अपना दोस्त है। ओके लोमड़ी को भी बिठा दो। वाह चलो इसको ले चलो। अभी पुल के नीचे डाल देंगे इनको सबको। ओके चलो और पानी आएगा उसमें बह जाएंगे। ओके चलो इसको पुल के नीचे डाल देंगे। ये इसको रह लो। चलो चलो लेट्स गो। बूम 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 बूम। ओके ये देखो बच्चों हम पुल के पास में आ गए हैं और अभी हम इनको सारे जंगली जानवर को पुल के नीचे डाल देते हैं। चलो चलो ओके सबको डाल दो। ओके डाल दो। ये तो बहुत ही आतंक मचाते हैं। वाह ये देखो बच्चों हमने पुल में डाल दिए हैं। अब ये अंदर ही रहेंगे, इसको बाहर नहीं निकालेंगे। ओके चलो अपन मिट्टी लोड करते हैं। चलो चलो आ जाओ आ जाओ। ब्रम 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 ब्रम। टू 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 ब्रम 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 ब्रम। टी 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 टी। ओ नो ओ गॉड ये तो यहाँ पर पलट गया है। चलो क्रेन को बुलाओ ये रहा क्रेन। चलो आ जाओ आ जाओ। चलो इसको उठाओ। इसका एक टायर नीचे गिरा तो हम पुल के नीचे ही उठ गया।
ये देखो। ओके, चलो इसको अब यहाँ पे रख देते हैं, ये अब नहीं काम करेगा। ओके, चलो चलो। ओके, इसको यहाँ पे रखो। चलो बच्चों, अभी हमारा ये वाला ट्रैक्टर लोड करेंगे। चलो जल्दी से लोड करो। नेक्स्ट ये वाला डंपर ट्रक MCD येलो। चलो सोनालिका ट्रैक्टर। फिर चलो चलो, फिर एंड हो जाएगा। ओके इधर लाइन में लगा हुआ है। ओके, लाइन में हो गया। चलो चलो, लेट्स गो। चलो ड्राइवर, लेट्स गो। इधर पुलिस सब इधर जाएंगे, ये इधर पलट जाता। ओह गॉड, ये कहाँ भाग रहा है? देखो बच्चों, ये तो मिट्टी लेके कहीं दूर भाग रहा है। ये पुल से डरता है, इसीलिए ये उधर से भाग रहा है। देखो देखो, भाग गया। अब मोटे ट्रैक्टर को लोड करो। चलो, हमारा MCD डंपर ट्रक का नंबर आ चुका है। अब हम इसको लोड करेंगे। चलो फिर इसकी बोटी चलो लेट्स गो। ओ गॉड, ये तो डर रहा है, ये यहाँ पे फंस गया लगता है। ओ गॉड, कुछ तो गड़बड़ है। रुको। और नो, लगता है ये जानवरों से डर रहा है। अगर ये यहाँ पे गिर जाएगा तो जंगली जानवर इसको खा जाएगा, इसीलिए ये डर रहा है। चलो पीछे लो। टूट। चलो इसको इधर से ले चलते हैं। ये लग चुपके भाग रहे हैं खिलौने। ये जंगली जानवर यहाँ पे डाल दिए हैं काव्यांश ने। चलो बच्चों, यहाँ पे खाली करते हैं। ओके, यहाँ पे रुको। ओके, चलो अब हम सोनालिका ट्रैक्टर लेके आते हैं। ये वाला ट्रैक्टर है बाकी। ये पुल पे नहीं जाएगा, इसीलिए हम इस वाले ट्रैक्टर को चढ़ाएंगे। ओके, चलो इसको लोड करो। तुम पीछे लो। चलो। वाव, ये देखो, ये तो जेसीबी बहुत अच्छे से काम करती है बच्चों। इसके लिए लाइक करो, सब्सक्राइब करो। वाव, हो गया। ओके, चलो लेट्स गो। ओह गॉड, लगता है यहाँ पर ट्रैक्टर पलट गया है। कहाँ पर? ये वाव, ओह हेल्प मी। चलो इसको खड़ा करो, जल्दी से खड़ा करो। इसकी मिट्टी देखो। चलो मिट्टी को फिर से लोड करो। ये इधर से उधर भाग रहा है ना, इसीलिए पलट गया। अभी तुम जंगली जानवरों से नहीं डरते तो आपका ट्रैक्टर नहीं पलटता। ओके, चलो इसको यहाँ पर खाली करो। चलो लेट्स गो। ओ गॉड, ये तो नहीं डरता है ट्रैक्टर, ये तो आराम से निकल रहा है। देखो। चलो यहाँ पे खाली करो। टूट। ओके, आज तो बहुत काम करा है, बहुत मज़ा आया है। लाइक करो, सब्सक्राइब करो। ये देखो, बहुत मज़ा आया ना काव्यांश? सब्सक्राइब करो। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।